प्यार अपने आप ही सभी भाषाओं के जरिए अपना मार्ग ढूंढ लेगा। अपने शब्दों को ऊंचा उठाइए, अपनी आवाज को नहीं। प्यार करने वाले अंतिम रूप से कहीं मिलते नहीं, वे हमेशा एक दूसरे में ही रहते हैं। आप सागर में एक बूंद जैसे नहीं हैं, आप एक बूंद में पूरे महासागर जैसे हैं। हम सब प्रेम से ही उत्पन्न हुए हैं और प्रेम ही हमारी माँ है। मैं ना ही पूर्व का हूं और ना ही पश्चिम का, क्योंकि मेरे दिल में कोई भी सीमा मौजूद नहीं। धरती पर घुटने टेकने और उसे चूमने के हजारों तरीके हैं। दुखी मत हो, जो कुछ भी तुमने खोया है वह दोबारा लौटकर तुम्हारे पास आ जाएगा, किसी न किसी दूसरे रूप में। आप जिस किसी से भी प्यार करते हो, उसकी खूबसूरती को अपने काम में भी झलकने दो। हर एक इंसान किसी न किसी एक खास काम के लिए बनाया गया है, और उस काम को भी करने की इच्छा उसके मन के अंदर भर दी गई है। उसके दरवाजे पर दस्तक तो दो, देखो फिर वो दरवाजा अपना खोल देगा। मिट जाओ, वह तुम्हें सूर्य जैसा प्रकाशित कर देगा। गिर जाओ और वह तुम्हें स्वर्ग तक उठा देगा। ना कुछ हो जाओ और वह तुम्हें सब कुछ बना देगा। ईश्वर प्रेम द्वारा जो कुछ भी कड़वा है वो मीठा हो जाएगा। ईश्वर प्रेम द्वारा तांबा भी सोने में बदल जाएगा, तलछट मदरा में बदल जाएगा। ईश्वर प्रेम द्वारा दर्द ही वो दवा बन जाएगा। अगर आप एक सच्चे इंसान हैं, तो अपने प्रेम के लिए सब कुछ दाव पर लगा दो। आधे दिल से ऐश्वर्य तक नहीं पहुंच सकते। मौत से पहले आपको जो कुछ भी मिला है उसे त्याग दें, जो बांटा जा सकता है उसे बांट दें। यदि आप हर रगड़ से चिढ़ते हो तो आपको पॉलिश कैसे किया जाएगा? ईश्वर द्वारा जो कुछ सुंदर, अच्छा और खूबसूरत बनाया गया है वे केवल उसी के लिए होता है जो इन्हें करीब से देखता है। तुम तो पंखों के साथ जन्मे हो, तो फिर जमीन पर ही रेंगना क्यों पसंद करते हो? पानी की तलाश मत करो, बल्कि प्यास की करो। अगर आप एक सच्चे इंसान हैं, तो प्रेम के लिए सब कुछ दांव पर लगा दो। चला गया है वो और उसकी बातें ही रह गई। आज नए बीज उग रहे हैं। जब मैं मर जाऊं तो मेरे मकबरे की जमीन को मत खोजना, उसे लोगों के दिलों में खोजना।